हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं माही सिंह आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सबके लिए लेके आ चुकी हूँ एक न्यू वीडियो। क्या आप जानते हैं वॉवेल और कॉन्सोनेंट कितने होते हैं? तो चलिए मैं आज आप सबको स्टार्टिंग से वॉवेल बता रही हूँ। तो सबसे पहले है साउंड ऑफ ए, साउंड ऑफ वॉवेल ए। तो है BAD बैड, बैड यानी बुरा होता है। DAD डैड, डैड यानी पापा को डैड बोलते हैं। फिर है MAD मैड, मैड यानी पागल। SAD सैड, सैड यानी उदास। BAG बैग, RAG रैग। TAG टैग, WAG वैग। DAM डैम, JAM जैम। RAM रैम। YAM एम। CAN कैन। FAN फैन। TAN टैन। VAN वैन। CAP कैप। GAP गैप।